Assalamu alaikum, dear students. I hope you all are fine. So today we are going to discuss our next chapter, chapter number 8, which is about natural disasters. Fine. Now I am not going to read today. Please do reading by yourself on page number 45. So let's start. पहले हम देखेंगे नेचुरल डिज़ास्टर होता क्या है। नेचुरल डिज़ास्टर कोई भी ऐसी अनहोनी, कोई भी ऐसा जो हम जिसे कहेंगे कि हमारे साथ बुरा हुआ, वो जो कुदरती हो मगर जिसमें इंसान का कोई हाथ ना हो, वो होता है नेचुरल डिज़ास्टर। ठीक है, जो इंसान का उस पर कोई काबू ना हो, ना वो कर सकता है ना वो रोक सकता है, वो होता है नेचुरल डिज़ास्टर। ये जिसमें सिर्फ अल्लाह ताला का करना होता है। ठीक है, तो कोई भी ऐसा नेचुरल कैलेमिटी या डिज़ास्टर जिसे हम बोलते हैं, जिस पे इंसान जो बाय नेचर होता है, यानी कि अल्लाह ताला का करना होता है, और जिस पे इंसान पे बहुत ही बुरा असर पड़ता है। ठीक है, यानी कि बहुत नुकसान होता है, एक रंग से हम ये भी बोल सकते हैं, वो होता है नेचुरल डिज़ास्टर। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि अर्थक्वेक्स है, ड्रॉट्स होता है, जब बहुत टाइम तक बारिश नहीं होती है तो ज़मीन खुश्क पड़ जाती है, वो होता है ड्रॉट्स। फ्लड्स है यानी कि सैलाब, साइक्लोन्स है यानी कि समंदरी तूफान, या फिर वॉल्केनिक इरप्शंस यानी कि वॉल्केनोज का फटना। ठीक है, नेचुरल डिज़ास्टर्स की वजह से हम देखते हैं यूजुअली किसी भी नेचुरल डिज़ास्टर की वजह से इंसान का नुकसान ही होता है। इंसान की जो प्रॉपर्टी है या बहुत सारी डेथ्स होती है, प्रॉपर्टी डैमेज होती है। इन्हीं नेचुरल डिज़ास्टर्स के बारे में हमें पढ़ना है, इनसे कैसे बच सकते हैं वो पढ़ना है। आज का हमारा टॉपिक है अर्थक्वेक्स। ठीक है, हम देखते हैं कभी कभार क्या होता है। अर्थक्वेक हम देखेंगे पहले होता कैसे है। अर्थक्वेक्स का रीज़न है, देखो कुछ टाइप्स के तरीके होते हैं अर्थक्वेक्स के, जैसे कि वॉल्केनिक अर्थक्वेक्स होता है, या फिर टेक्टोनिक प्लेट्स की मूवमेंट होती है ज़मीन के नीचे, वो वाले अर्थक्वेक्स होते हैं। तो कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस होती है हमारी ज़मीन के नीचे से, सरफेस के अंदर से, या तो टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में दो प्लेट्स टकरा जाते हैं, या फिर वो एक दूसरे के ऊपर आ जाते हैं। समझ आ रही है, ज़मीन के नीचे जो प्लेट्स हैं वो या तो एक दूसरे से टकरा जाते हैं, आप मानो ऐसा ही टकरा जाते हैं, और जिसकी वजह से एक शेक जैसा पैदा होता है ना, हमें भी फिर वो फील होता है कि जैसे कि ज़मीन हिल रही है, वो होता है अर्थक्वेक। कभी कभार हम देखते हैं जो ज़्यादा मैग्नीट्यूड वाले अर्थक्वेक्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं, है ना। यानी कि अगर अर्थक्वेक कितना डिस्ट्रक्टिव हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि कितनी ताकत से अर्थक्वेक आया है, यानी कि कितनी मैग्नीट्यूड होता है कि अर्थक्वेक की क्या स्ट्रेंथ थी, क्या साइज़ था। अगर ज़्यादा मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक है, इट मीन्स कि ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होगी, है ना। अगर बिल्कुल कम मैग्नीट्यूड का है तो कभी कभार वो फील भी नहीं होता है, लेकिन सिस्मोग्राफ पे वो रिकॉर्ड होता है कि अर्थक्वेक आया, लेकिन इंसान कभी फील नहीं करता है। वो होता है बिल्कुल कम मैग्नीट्यूड का। अगर ज़्यादा आएगा तो बिल्डिंग्स गिर जाती है, सड़कें क्रैक हो जाती है ना। और ये जो मैग्नीट्यूड है कि कितने मेजर का या फिर कितनी स्ट्रेंथ का अर्थक्वेक आया है, ये हम मेजर करते हैं रिक्टर स्केल पे। एक स्केल है जिस पे ये मैग्नीट्यूड मेजर होता है। जितना बड़ा मैग्नीट्यूड हो अर्थक्वेक का, उतना डैमेज होता है। अब हमें देखना है ऐसा हमें क्या करना चाहिए अगर अर्थक्वेक आए और हमें उससे बचना चाहिए। पहला प्रिकॉशन ये है कि हमें जो ही अर्थक्वेक आया तो हमें क्या चाहिए, जल्दी से हमें चाहिए कि हम घर से बाहर निकले। लेकिन ये डिपेंड करता है बच्चा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर वो छोटे सा मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया, जैसे कि लास्ट टाइम आया था रिसेंटली, सो हेटिश आई, हमने क्या किया, जल्दी से हम बाहर निकले, लेकिन वो बिल्कुल कम मैग्नीट्यूड का था, है ना, हम बाहर निकल पाए। कभी कभार क्या होता है, अल्लाह बचाए, इतना बड़ा अर्थक्वेक आ जाता है एक ही झटके में कि सब खत्म हो जाता है, उस टाइम इंसान बाहर नहीं जा पाएगा। तो इंसान अगर उस टाइम पे दरवाजे के पास में ही हो तभी उसको बाहर जाना चाहिए। अदरवाइज अगर एक फ्लोर पे हो तो उसको सीढ़ियाँ नहीं उतरनी चाहिए, उसको बेडरूम में ही कुछ अपने आप को ऐसा कवर करना है या फिर होल्ड करना है खुद को कि वो अपने आप को थोड़ा बहुत बचा सके। बाकी बचना तो अल्लाह ताला तक है।
सेकेंड पॉइंट है कि हमें क्या करना चाहिए, अर्थक्वेक के समय बिल्कुल हमें विंडोज़ के पास नहीं रहना चाहिए, या फिर बुक केसेस जिनमें बुक शेल्व्स यानी कि बुक्स वगैरह होती है वो गिर सकते हैं ना, अर्थ के शेक की वजह से ये चीज़ें गिर सकती है, हम पे पड़ सकती है, या फर्नीचर के आसपास हमें नहीं रहना चाहिए, हमें इंजरी हो सकती है। थर्ड पॉइंट इज कि हमें एलिवेटर यानी कि लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, सीढ़ियों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जब अर्थक्वेक आए, ठीक है। आप जहाँ पे हो आपको वहीं पे रहना है, या तो छुपे हुए रहना है, थोड़ा बैठ के हुए, खुद को ढक के हुए रहना है। एलिवेटर यानी कि लिफ्ट बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। अब अगर अर्थक्वेक आया और आप घर से बाहर हो तो आपको बिल्डिंग्स या ट्रीज से बिल्कुल दूर भागना चाहिए, स्ट्रीट लाइट से दूर भागना चाहिए, पावर लाइंस के आसपास नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अर्थ के शेक की वजह से ये चीज़ें गिर सकती है, आपको इंजरी हो सकती है। तो इन चीज़ों से हमें दूर रहना चाहिए, हमें कोशिश करनी होती है कि हम खुद को बचा सके, बाकी सब कुछ सिर्फ अल्लाह ताला तक होता है। तो दिस वॉज इट फॉर द डे, विल कंटिन्यू टुमारो, एंड यू प्लीज़ डू रीडिंग ऑफ पेज नंबर 45. टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। अगर कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ डू टेक्स्ट मी।